अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है कि मैंने आप लोगों के साथ अपने बर्ड शेयर करने थे, तो चलिए शुरू करते हैं। नहीं अभी वो खाया नहीं। अगर ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और उस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आप कोई भी क्वेश्चन है आपको बर्ड्स के हवाले से तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। फ़ी अमानिल्लाह। We'll be right back.